अब मूर्ख बनो। बन चुके बहुत तुम ज्ञानचंद, बुद्धि प्रकाश विद्या सागर, पर अब कुछ दिन को कहा मान, तुम लाला मूसल चंद बनो। अब मूर्ख बनो, मतिमंद बनो। यदि मूर्ख बनोगे तो प्यारे दुनिया में आदर पाओगे। जी छोड़ो बात मनुष्यों की, देवों के प्रिय कहलाओगे। लक्ष्मी जी भी होंगी प्रसन्न, गृह लक्ष्मी दिल से चाहेंगी। हर सभा और सम्मेलन के अध्यक्ष बनाए जाओगे। पढ़ने लिखने में क्या रखा, आंखें खराब हो जाती हैं। चिंतन का चक्कर ऐसा है, चेतना दगा दे जाती है। इसलिए पढ़ो मत, सोचो मत, बोलो मत, आंखें खोलो मत। तुम अब पूरे स्थिति प्रज्ञ बनो, सच्चे संपूर्णानंद बनो। अब मूर्ख बनो, मतिमंद बनो। मत पड़ो कला के चक्कर में, नाहक ही समय गंवाओगे। नाहक सिगरेटें फूकोगे, नाहक ही बाल बढ़ाओगे। पर मूर्ख रहे तो आसपास 36 कलाएं नाचेंगी। तुम एक कला के बिना कहे ही 6 अर्थ बताओगे। सुलझी बातों को नाहक ही तुम क्यों उलझाया करते हो। उलझी बातों को अमा व्यर्थ में कला बताया करते हो। ये कला बला तबला सारंगी भरे पेट के सौदे हैं। इसलिए प्रथमतः चरो, पुनः विचरो, पूरे निर्द्वंद बनो। अब मूर्ख बनो, मतिमंद बनो। हे नेताओं, यह याद रखो, दुनिया मूर्खों पर कायम है। मूर्खों की वोटें ज्यादा हैं, मूर्खों के चंदे में दम है प्रजातंत्र के परिपोषक, बहुमत का मान करे जाओ। जब तक हम मूर्ख जिंदा हैं, तब तक तुमको किसका गम है। इसलिए भाइयों, एक बार फिर बुद्धूपन की जय बोलो। अक्कल के किवाड़ बंद करो, अब मूर्खता के पट खोलो। यह विश्व शांति का मूल मंत्र, यह राम राज्य की प्रथम शर्त। अपना दिमाग गिरवी रखकर खाओ खेलो स्वच्छंद बनो। अब मूर्ख बनो, मतिमंद बनो। अनारी नर। राधा को मैंने आराधा गांधी से छुट्टी पाने पर। मर्दों से उठ विश्वास गया, शास्त्री जी के उठ जाने पर। अब नारी का युग आया है, पुरुषों के पुरखों सावधान, नर से लेकर वानर तक की आएगी अक्ल ठिकाने पर। युग योगेश्वर का बीत गया, दिन मर्यादा पति के बीते। रावण से लेकर रामचंद्र चिल्लाते हैं सीते सीते। इसलिए बदलकर अपना स्वर मैं व्यास उठाकर अपना कर कहता हूं, बंदो याद रखो, नारी के बिना अनारी नर। पश्चिम की जय, जिसका प्रकाश भारत पर बढ़ता आता है, काली कमली पर सूरदास रंग दूजा चढ़ता जाता है। नारियां हो चली टॉपलेस, नर बॉटमलेस बनेगा कब। काशी के पंडित बतलाओ, भारत अब नरक बनेगा कब। गधा जैसे लादी विहीन, नेता जैसे खादी विहीन, नर उसी तरह ही लगता है नारी के बिना मलिन दीन। जिस नर ने नाना सुनी नहीं, ना रीरी का रस पाया है, वह नर है नहीं नराधम है, या नरक भोगने आया है। नर डबल हुआ तो नारा है, मिसप्रिंट हुआ तो मारा है। दर दर फिरता बेचारा है, हर भी नारी से हारा है। नर तो नरकुल है बांस निरा, उसका जगजीवन निष्फल है। नर नीरो है, नारी नीरा, नारी मांगलिक नारियल है। नारी अनमोल रतन धन है, नारी कंचन है हीरा है। नारी नैनों का अंजन है, मीरा है वही ममीरा है ग्रीवा नार नारीवाचक, ठोड़ी उनकी ठकुराई है। ले नाक खुदा ने पहले से ही स्त्रीलिंग बनाई है।
मुंह बंद हुआ सिल गए ओंठ हैं दांत निपोरे लाखों ने, नर कान पकड़कर बोल उठा, जी सितम ढा दिया आंखों ने। लट स्वयं नारीवाचक भाई, इसमें योगी जन लटक गए। चोटी लहराई जब उनकी, चोटी वाले सिर पटक गए। तोड़ा अनार तो नार मिली, कचनार खिली तो नार मिली। रतनार हुई उनकी आंखें, अपनी आंखों को नार मिली। है नार बनारस के उर्मे, वह नार नौल में है आगे। जब से पीछे पड़ गई नार, फिरते सुनार भागे भागे। है क्षमा नारी नर परवाना, यह मरीचिका वह दीवाना। है चषक पुरुष नारी साकी, नारी मैं है नर मैं खाना। नारी लस्सी नारी कॉफी, वह गर्म चाय की चुस्की है। वोदका वही शैंपेन वही, वह कॉकटेल है विस्की है। नारी बर्फी है गुंजिया है, चमचम है लौज मलाई है। नर तो खोया है जला भुना, नारी ही बालूशाही है। जी मूल नहीं नारी मूली, वह सेम मटर आनंदी है। नर सड़ा सिंघाड़ा पानी फल, नारी तो शक्कर कंदी है। कांटा गुलाब में पाओगे, कलियों में नाग नहीं होगा। चंदा में पाओगे कलंक, बिजली में दाग नहीं होगा। नर वर्किंग डे नारी छुट्टी, नर झगड़ा है नारी यारी। नारी पक्की आढ़त दुकान, नर तो है कच्चा व्यापारी। नारी बेसिक पे तनख्वाह है, नर तो ऊपर का भत्ता है। नर कांटा नारी कलिका है, नारी डाली नर पत्ता है। नारी कुर्सी है सत्ता है, नर अगर मगर अलबत्ता है। नारी तो सुघर बम्बई है, नर तो गंदा कलकत्ता है। अपयश यदि मिला, मिल गया नर, मिल गई कीर्ति तो नारी है। यदि मिला नरक तो नर माथे, मिल गई मुक्ति तो नारी है। आजादी शब्द नारीवाचक, नर भ्रष्टाचार कुशासन है। नर है अभाव दुष्काल युद्ध, नर कर्जा है नर राशन है। रावण को था अभिमान बहुत, जिसको सीता ने चूर किया। दुर्योधन का दुर्धर्ष दर्प, द्रुपद सुतान ने दूर किया। नेपोलियन से सेनापति को नारी ने नाच नचाया है। भारत में भी नर का आसन नारी ने ही हथियाया है। आज नगर में कोलाहल, नर नारी दोनों व्याकुल। कोने कोने में पर्चा, घर घर में जिसकी चर्चा। नर ने जो अन्याय किया, नारी को निरुपाय किया, उसका प्रतिशोधन होगा, नर का अवरोधन होगा। खैर सुनो अब माताओं बहनों भाग्य विधाताओं, जाति धर्म संकट में है, खतरा बड़ा निकट में है। हमने नर को जन्माया, पाला पोसा पन पाया। देह नहीं शिक्षा भी दी, उसे प्रणय भिक्षा भी दी। शिशु को दूध युवक को तन, बूढ़े रोगी को श्रम कर्ण। दिया हौसला कायर को, शेर सुझाए शायर को। जन्मों खुशियों में खोई, मरा बैठकर हम रोई। हम नर पर मिट धूल हुई, किंतु बड़ी ये भूल हुई। नारी नर की धाय नहीं, बिना सींग की गाय नहीं। नहीं पैर की जूती है, उसकी बजती तूती है। किसने रहपट पाठ किया, मेन कनेक्शन काट दिया। हाउसफुल पर लाइट गुल, होने लगी सभा व्याकुल। चीखी पुरुषोत्तमा प्रिया, नर ने सैबोटाज किया। बसें रूट से गायब थी, भारी मुश्किल आयत थी। तांगे मांगे मिले नहीं, रिक्शे वाले हिले नहीं। फटफट फास नहीं फटकी, चटपट निकल दूर सटकी। चंद्रमुखी सुनमुलान हुई, सरला सिंगल डॉन हुई। मृदुला चुप मजबूर हुई, अंगूरी अमचूर हुई। रजनी बोली, सुन रीता, यह तो बहुत बुरा बीता। आज मोहल्ला डोलेगा, कौन किवाड़ी खोलेगा। फूलमती भी फूल गई,
हम क्यों आई भूल गए, सास मकान उठा लेगी, पुरुषोत्तम बचा लेगी। धूप सूर्य से अलग नहीं, जल से मछली विलग नहीं। चंदा बिना उजियारी क्या, प्रीतम के बिन प्यारी क्या। नीति नारी पुरुषार्थ नर, प्रीति नारी परमार्थ नर। क्यों अटकाती रोड़ा है, नर नारी का जोड़ा है। प्रतिभा बोली ठीक कहा, हमने अब तक बहुत सहा। ब्रह्म नाम ही भ्रम का है, यह विस्फोट अहम का है। आराम करो। एक मित्र मिले बोले, लाला तुम किस चक्की का खाते हो, इस 1.5 छटाक के राशन में भी तोंत बढ़ाए जाते हो। क्या रखा मांस बढ़ाने में, मनहूस अक्ल से काम करो। संक्रांति काल की बेला है, मर मिटो जगत में नाम करो। हम बोले, रहने दो लेक्चर, पुरुषों का मत बदनाम करो। इस दौड़ धूप में क्या रखा, आराम करो आराम करो। आराम जिंदगी की कुंजी, इससे न तपेदिक होती है। आराम सुधा की एक बूंद, तन का दुबलापन खोती है। आराम शब्द में राम छिपा, जो भव बंधन को खोता है। आराम शब्द का ज्ञाता तो विरला ही योगी होता है। इसलिए तुम्हें समझाता हूँ, मेरे अनुभव से काम करो। ये जीवन यौवन क्षण भंगुर, आराम करो आराम करो। यदि करना ही कुछ पड़ जाए तो अधिक न तुम उत्पात करो। अपने घर में बैठे बैठे बस लंबी लंबी बात करो। करने धरने में क्या रखा, जो रखा बात बनाने में। जो होठ हिलाने में रस है, वह कभी न हाथ हिलाने में। तुम मुझसे पूछो बतलाऊं, है मजा मूर्ख कहलाने में। जीवन जागृति में क्या रखा, जो रखा है सो जाने में। मैं यही सोचकर पास अक्ल के कम ही जाया करता हूँ। जो बुद्धिमान जन होते हैं, उनसे कतराया करता हूँ। दीप जलने के पहले ही घर में आ जाया करता हूँ। जो मिलता है खा लेता हूँ, चुपके सो जाया करता हूँ। मेरी गीता में लिखा हुआ, सच्चे योगी जो होते हैं, वे कम से कम 12 घंटे तो बेफिक्री से सोते हैं। अद्वायन खिंची खाट में जो पड़ते ही आनंद आता है, वह 7 स्वर्ग अपवर्ग मोक्ष से भी ऊंचा उठ जाता है। जब सुख की नींद कढ़ा तकिया इस सर के नीचे आता है, तो सच कहूँ इस सर में इंजन जैसा लग जाता है। मैं मेल ट्रेन हो जाता हूँ, बुद्धि भी फक फक करती है। भावों का रश हो जाता है, कविता सब उमड़ी पड़ती है। मैं औरों की तो नहीं, बात पहले अपनी ही लेता हूँ। मैं पड़ा खाट पर बूटों को ऊँटों की उपमा देता हूँ। मैं खटरागी हूँ, मुझको तो खटिया में गीत फूटते हैं। छत की कड़ियाँ गिनते गिनते छंदों के बंध टूटते हैं। मैं इसीलिए तो कहता हूँ, मेरे अनुभव से काम करो। यह खाट बिछा लो आंगन में, लेटो बैठो आराम करो। बोए गुलाब। आंसू नीम चढ़े, खून पड़ा काला। कानों में लाख जड़ी, जीभ पर छाला। और तुम कहते हो हंसो, सड़ी हुई सभ्यता पर फब्तियां कसो। कागज की व्यवस्था चर गई, स्याही सफेद को काला करते करते गुजर गई। चश्मे ने कर दिया देखना बंद, और कलम अपनी मौत खुद मर गई। और तुम कहते हो लिखो। समाज में बुद्धिजीवी तो दिखो। छिलके पर छिलके, परत पर परत, काई और कीचड़, गर्द ही गर्द। और तुम कहते हो उठो और चलो, बहारों का मौसम है, मचलो उछलो। बोए गुलाब, उग आए कांटे। सांपों और बिच्छुओं ने दंश डंक बांटे। नागफनी हंसी, तुलसी मुरझाई, खंडित किनारों पर लहरों की चोटें। और तुम कहते हो नाचो, युग की रामायण का सुंदर कांड बाँचो।
कुंभकर्णी दोपहरी मंदोदरी साँझ, रात शूर्पणखा सी बेहया बाज। मेघनाद छाया है दसों दिशा क्रुद्ध, चार रही 20 बुझा तापस से युद्ध। और तुम कहते हो सृजन को संवारो, कंटकित करीलों की आरती उतारो। प्रतिभा के पंखों पर सुविधा के पत्थर, कमलों पर जा बैठे नाली के मच्छर। गमलों में खिलते हैं कागज के फूल, चप्पल पर पॉलिश है टोपी पर धूल। और तुम कहते हो आंसू मत हो, सुमनों को छेद छेद माला पिरो। दफ्तर में खटमल की वंश बेल फैली, कुर्सी पर बैठ गई चुपके से थैली। बोतल से बहती है गंगा की धारा, मंझदार सूख गई डूबता किनारा। द्रौपदी को जुए में धर्मराज हारा, अर्जुन से गांडीव कर गया किनारा। और तुम कहते हो छोड़ दो निराशा, होने दो होता है जो भी तमाशा। हाय न बूढ़ा मुझे कहो तुम, हाय न बूढ़ा मुझे कहो तुम। शब्दकोश में प्रिय और भी बहुत गालियां मिल जाएंगी, जो चाहे सो कहो, मगर तुम मेरी उम्र की डोर कहो तुम। हाय न बूढ़ा मुझे कहो तुम। क्या कहती हो दांत झड़ रहे, अच्छा है वेदांत आएगा। दांत बनाने वालों का भी अरे भला कुछ हो जाएगा। बालों पर आ रही सफेदी, टोको मत इसको आने दो। मेरे सिर की इस कालिख को शुभे स्वयं ही मिट जाने दो। जब तक पूरी तरह चांदनी नहीं चांद पर लहराएगी, तब तक तन के ताजमहल पर गोरी नहीं ललच पाएगी। झुकी कमर की ओर न देखो, विनय बढ़ रही है जीवन में। तन में क्या रखा है रूपसी, झांक सको तो झांको मन में। अरी पुराने गिर शृंगों में ही बहता निर्मल सोता है, कभी न कभी बूढ़ा होता है। अरी पुरानी गिर शृंगों से ही बहता निर्मल सोता है, कभी न कभी बूढ़ा होता है। मेरे मन में सुनो सुनैने दिन भर इधर उधर होती है, और रात के अंधियारे में बेहद खुदर खुदर होती है। रात मुझे गोरी लगती है, रात मुझे लगता है बूढ़ा। बिखरे तारे ऐसे लगते जैसे फैल रहा हो पूरा। सुर गंगा चंबल लगती है, सातों ऋषि लगते हैं डाकू। ओस नहीं आ रहे पसीने, पौ न फटी मारा हो चाकू। मेरे मन का मुर्गा तुमको हरदम बांग दिया करता है। तुम जिसको बूढ़ा कहती वह क्या क्या स्वांग किया करता है। बूढ़ा बगुला ही सागर में ले पाता गहरा गोता है, कभी न कभी बूढ़ा होता है। भटक रहे हो कहाँ, वृद्ध बरगद की छां घनी होती है। अरे पुराने हीरे की कीमत दुगनी तिगुनी होती है। बात पुरानी है कि पुराने चावल फार हुआ करते हैं, और पुराने पान बड़े ही लज्जतदार हुआ करते हैं। फर्म पुरानी से डीलिंग करना सदैव चोखा होता है, नई कंपनी से तो नवले अक्सर ही धोखा होता है। कौन दांव कितना गहरा है नया खिलाड़ी कैसे जाने। अरे पुराने हथकंडों को नया बांगुरी क्या पहचाने। किए कराए पर नौसिखिया फेर दिया करता होता है, कभी न कभी बूढ़ा होता है। वर्ष हजारों हुए राम के, अब तक शेव नहीं आई है। कृष्णचंद्र की किसी मूर्ति में तुमने मूछ कहीं पाई है। वर्ष 74 के होकर भी नेहरू कल तक तने हुए थे। 60 साल के लाल बहादुर देखा गुटका बने हुए थे। अपने दादा कृपलानी को कोई बूढ़ा कह सकता है। बूढ़े चरण सिंह की चोटें कोई योद्धा सह सकता है। मैं तो इन सबसे छोटा हूँ, क्यों मुझको बूढ़ा बतलाती। तुम करती परिहास मगर मेरी छाती तो बैठी जाती।
मित्रों, घटना सही नहीं है, यह किस्सा मैना तोता है, कभी न कभी बूढ़ा होता है। हाय न बूढ़ा मुझे कहो तुम। शब्दकोश में प्रिय और भी बहुत गालियां मिल जाएंगी, जो चाहे सो कहो, मगर तुम मेरी उम्र की डोर कहो तुम। हाय न बूढ़ा मुझे कहो तुम। सुकुमार गधे। मेरे प्यारे सुकुमार गधे, जग पड़ा दोपहरी में सुनकर मैं तेरी मधुर पुकार गधे। मेरे प्यारे सुकुमार गधे, तन मन गूंजा गूंजा मकान, कमरे की गूंजी दीवारें, लो ताम्र लहरियां उठी मेज पर रखे चाय के प्याले में। कितनी मीठी कितनी मादक स्वर ताल तान पर सधी हुई, आती है ध्वनि जब गाते हो, मुख ऊंचा कर आहें भर कर, तो हिल जाते छायावादी कवि की वीणा के तार गधे। मेरे प्यारे सुकुमार गधे, तुम दूध चांदनी सुधा स्नात बिल्कुल कपास के गाले से, हैं बाल बड़े ही स्पर्श सुखद आंखों की उपमा किससे दूं। वे कजरारे आयत लोचन दिल में गड़गड़ कर रह जाते, कुछ रस की बेबस की बातें जाने अनजाने कह जाते। वे पानी दार कमानी से हैं श्वेत श्याम रत्नार गधे। मेरे प्यारे सुकुमार गधे, हैं कान कमल संपुट से थिर, नीलम से विजड़ित चारों खुर, मुख कुंद इंदु सा विमल की नथने भंवर सदृश गंभीर तरल। तुम दूध नहाए से सुंदर प्रति अंग अंग से तारक दल ही झांक रहे हो निकल निकल। हे फेन उज्जवल, हे श्वेत कमल, हे शुभ्र अमल हिम से उज्जवल, तेरी अनुपम सुंदरता का मैं साहस कलम लेकर के भी गुणगान नहीं कर सकता हूँ। फिर तेरे रूप सरोवर का मैं कैसे पाऊं पार गधे। मेरे प्यारे सुकुमार गधे, तुम अपने रूपशील गुण से अनजान बने रहते हो क्यों। हो लात फेंकने में सकुशल, पगहा बंधन सहते हो क्यों। हे साधु स्वयं को पहचानो, युग जाग गया तुम भी जागो। मन की कायरता को त्यागो, रे जागो रे जागो जागो। इस भारत के दो भी कुमार भी शासक पूंजीवादी हैं। तुम क्रांति करो लादी पटको, बर्तन फोड़ो घर से भागो। हे प्रगतिशील युग के प्राणी, तुम रचो नया संसार गधे। मेरे प्यारे सुकुमार गधे। पत्नी को परमेश्वर मानो। यदि ईश्वर में विश्वास न हो, उससे कुछ फल की आस न हो, तो अरे नास्तिकों, घर बैठे साकार ब्रह्म को पहचानो। पत्नी को परमेश्वर मानो। वे अन्नपूर्णा जग जननी माया हैं, उनको अपनाओ। वे शिवा भवानी चंडी हैं, तुम भक्ति करो कुछ भय खाओ। सीखो पत्नी पूजन पद्धति, पत्नी अर्चन पत्नी चर्या, पत्नी व्रत पालन करो और पत्नीवत शास्त्र पढ़े जाओ। अब कृष्ण चंद्र के दिन बीते, राधा के दिन बढ़ती के हैं। यह सदी 20वीं है भाई, नारी के ग्रह चढ़ती के हैं। तुम उनका छाता कोट बैग ले पीछे पीछे चला करो। संध्या को उनकी शैया पर नियमित मच्छरदानी तानो। पत्नी को परमेश्वर मानो। तुम उनसे पहले उठा करो, उठते ही चाय तैयार करो। उनके कमरे के कभी अचानक खोला नहीं किवाड़ करो। उनकी पसंद के कार्य करो, उनकी रुचियों को पहचानो। तुम उनके प्यारे कुत्ते को बस चूमो चाटो प्यार करो। तुम उनको नॉवेल पढ़ने दो, आओ कुछ घर का काम करो। वे अगर इधर आ जाएं कहीं तो कहो प्रिय आराम करो। उनकी भौहें सिग्नल समझो, वे चढ़ी कहीं तो खैर नहीं। तुम उन्हें नहीं डिस्टर्ब करो, ऐ हटो बजाने दो पियानो। पत्नी को परमेश्वर मानो। तुम दफ्तर से आ गए, बैठिए, उनको क्लब में जाने दो। वे अगर देर से आती हैं तो मत शंका को आने दो। तुम समझो वह है फूल,
कहीं मुरझा न जाए घर में रहकर। तुम उन्हें हवा खा आने दो, तुम उन्हें रोशनी पाने दो। तुम समझो एटिकेट सदा, उनके मित्रों से प्रेम करो। वे कहाँ किस लिए जाती हैं, कुछ मत पूछो, ऐ शेम करो। यदि जग में सुख से जीना है, कुछ रस की बूंदे पीना है, तो ऐ विवाहितों, आंख मूंद मेरे कहने को सच मानो, पत्नी को परमेश्वर मानो। मित्रों से जब वह बात करें, बेहतर है तब मत सुना करो। तुम दूर अकेले खड़े खड़े बिजली के खंभे गिना करो। तुम उनकी किसी सहेली को मत देखो, कभी न बात करो। उनके पीछे उनके दराज से कभी नहीं उत्पात करो। तुम समझ उन्हें स्टीम गैस अपने डिब्बे को जोड़ चलो। जो छोटे स्टेशन आए तुम उन सबको पीछे छोड़ चलो। जो संभल कदम तुम चले चले, तो हिंदू सदगति पाओगे। मरते ही हूरें घेरेंगी, तुम चूको नहीं मुसलमानों, पत्नी को परमेश्वर मानो। तुम उनके फौजी शासन में चुपके राशन ले लिया करो। उनके चेकों पर सही सही अपने हस्ताक्षर किया करो। तुम समझो उन्हें डिफेंस एक्ट, कब पता नहीं क्या कर बैठे। वे भारत की सरकार, नहीं उनसे सत्याग्रह किया करो। 6 बजने के पहले से ही उनका कर्फ्यू लग जाता है। बस हुई जरा सी चूक की झटी ऑर्डिनेंस बन जाता है। वे अल्टीमेटम दिए बिना ही युद्ध शुरू कर देती हैं। उनको अपनी हिटलर समझो, चर्चिल सा डिक्टेटर जानो, पत्नी को परमेश्वर मानो। साली क्या है, रसगुल्ला है। तुम श्लील कहो अश्लील कहो, चाहो तो खुल कर गाली दो। तुम भले मुझे कवि मत मानो, मत वाह वाह की ताली दो। पर मैं तो अपने मालिक से हर बार यही बर मांगूंगा, तुम गोरी दो या काली दो, भगवान मुझे एक साली दो। सीधी दो नखरों वाली दो, साधारण या कि निराली दो। चाहे बबूल की टहनी दो, चाहे चंपे की डाली दो। पर मुझे जन्म देने वाले यह मांग नहीं ठुकरा देना, असली दो चाहे जाली दो, भगवान मुझे एक साली दो। वह यौवन भी क्या यौवन है, जिसमें मुख पर लाली न हुई, अलकें घूंघर वाली न हुई, आंखें रस की प्याली न हुई। वह जीवन भी क्या जीवन है, जिसमें मनुष्य जीजा न बना। वह जीजा भी क्या जीजा है, जिसके छोटी साली न हुई। तुम खा लो भले प्लेटों में, लेकिन थाली की और बात। तुम रहो फेंकते भरे दांव, लेकिन खाली की और बात। तुम मटके पर मटके पी लो, लेकिन प्याली का और मजा। पत्नी को हरदम रखो साथ, लेकिन साली की और बात। पत्नी केवल अर्धांगिन है, साली सर्वांगीण रहती है। पत्नी तो रोती ही रहती, साली बिखेरती मोती है। साला भी गहरे में जाकर अक्सर पतवार फेंक देता, साली जीजाजी की नैया खेती है, नहीं डुबोती है। विरहिन पत्नी को साली ही पीका संदेश सुनाती है। भोंदू पत्नी की साली ही करना शिकार सिखलाती है। दंपति में अगर तनाव रूस अमेरिका जैसा हो जाए, तो साली ही नेहरू बनकर भटकों को राह दिखाती है। साली है पायल की छमछम, साली है चमचम तारा सी। साली है बुलबुल सी चुलबुल, साली है चंचल पारा सी। यदि उन उपमाओं से भी कुछ पहचान नहीं हो पाए, तो हर रोग दूर करने वाली साली है अमृत धारा सी। मुल्ला को जैसे दुख देती बुरके की चौड़ी जाली है, पीने वालों को ज्यों अखरी टेबल की बोतल खाली है। चाऊ को जैसे चांग नहीं सपने में कभी सुहाता है, ऐसे में खूंसट लोगों को यह कविता वाली साली है। साली तो रस की प्याली है, साली क्या है, रसगुल्ला है।
साली तो मधुर मलाई सी अथवा रबड़ी का कुल्ला है। पानी तो सख्त छुहारा है, हरदम सिकुड़ी ही रहती है। पत्नी तो सख्त छुहारा है, हरदम सिकुड़ी ही रहती है। साली है फांक संतरे की, जो कुछ है खुल्लम खुल्ला है। साली चटनी पुदीने की, बातों की चाट जगाती है। साली है दिल्ली का लड्डू, देखो तो भूख बढ़ाती है। साली है मथुरा की खुरचन, रस में लिपटी ही आती है। साली है आलू का पापड़, छूते ही शोर मचाती है। कुछ पता तुम्हें है हिटलर को किस लिए अग्नि ने छाड़ किया, या क्यों ब्रिटेन के लोगों ने अपना प्रिय किंग उतार दिया? ये दोनों थे साली विहीन, इसलिए लड़ाई हार गए। वह मुल्क के अदम सिधार गए, यह 7 समुंदर पार गए। किस लिए विनोबा गांव गांव यूं मारे मारे फिरते थे? 2-2 बज जाते थे लेकिन नेहरू के पलक न गिरते थे। ये दोनों थे साली विहीन, वह बाबा बाल बढ़ा निकला। चाचा भी कलम घिसा करता, अपने घर में बैठा इकला। मुझको ही देखो, साली बिन जीवन ठाली सा लगता है। सालों का जीजा जी कहना मुझको गाली सा लगता है। यदि प्रभु के परम पराक्रम से कोई साली पा जाता मैं, तो भला हास्य रस में लिखकर पत्नी को गीत बनाता मैं। धन्यवाद। उनका कलम उन्हें लौटाया। धन्यवाद जी। पत्र लिखा तो उत्तर आया। धन्यवाद जी। छायावाद रहस्यवाद तो बहुत सुने थे, किंतु कहां से आ टपका यह धन्यवाद जी। पत्नीवाद मान लेने से गदगद औरत, पूंजीवाद पकड़ लेने से मिलती दौलत। सत्य अहिंसा सदाचार को मारो गोली, गांधीवादी को मिल जाती इनसे मोहलत। मार्क्सवाद के हो हल्ले में नाम धाम तो हो जाता है, लेकिन कोरे धन्यवाद में क्या जाता है क्या आता है। भेजा नहीं रसीद पहुंच की, आया फाइल करें कहां पर। धन्यवाद धोबी का कुत्ता, घर से घाट, घाट से फिर घर। चला यहां से गया वहां को, वहां न पहुंचा गया कहां फिर। घूम रहा है मारा मारा, धन्यवाद है नेता का सिर। नेताजी भाषण देते हैं, लाला जी पहनाते माला। संयोजक ने पूरा डिब्बा मक्खन का खाली कर डाला। लेकिन जनता बिगड़ उठी है, इसे उतारो उसे लाद दो। मटरू मल जी जल्दी आओ, खत्म करो अब धन्यवाद दो। धन्यवाद है या कि मुसीबत, बला आ गई इसको टालो। जिसका भाषण नहीं कराना, उससे धन्यवाद दिलवा लो। अयशपाल जी धन्यवाद का भाषण देने खड़े हुए हैं। लोग उठ गए, नेता गायब, वह माइक पर अड़े हुए हैं। धन्यवाद है या पत्थर है, आए हो तो खाना होगा। माला भले नहीं ले जाओ, धन्यवाद ले जाना होगा। धन्यवाद ऐसी गाली है, देकर इसे लेख लौटा दो। धन्यवाद उल्लू का पट्टा, खड़ा रहेगा भले लिटा दो। नाक काटकर उसे उड़ा दो, धन्यवाद वह दोशाला है। पाकर हाथ जोड़ने पड़ते, ठंडी कॉफी का प्याला है। ए जी कहूं कि ओ जी कहूं, ए जी कहूं कि ओ जी कहूं, सुनो जी कहूं कि क्यों जी कहूं। अरे ओ कहूं कि भाई कहूं, कि सिर्फ भाई ही काफी है। अब तुम ही कहो क्या कहूं, तुम्हारे घर में कैसे रहूं। सरो कहूं या सरोजनी, पर नाम न तुम लेने देती, तो जग्गो की जीजी कह दूं। ऐ शीला की संगिनी बोलो, तुम मुरली की महतारी हो। बोबो की बेटी प्यारी हो, तुम चंद्रकला की चाची हो। तुम भानामल की बुआ हो, तुम हो गोपाल की बहू। कहो क्या कहूं, तुम्हारे घर में कैसे रहूं। कुछ नए नाम इजाद करूं, प्राचीन प्रथा बर्बाद करूं।
या रूपशील गुण कर्मों से ही तुम्हें पुकारूं याद करूं? कि बुलबुल कहूं कि मैना कहूं कि मेरी सोन चिड़ैया बोलो तो, ये रस में अपनी चोंच कोयलिया खोलो तो। तुम संकल चम्मच बजा बजा कर अपना काम चला लेती, तो मुझको भी क्यों नहीं कनस्तर टूटा सा मंगवा देती? या खुद ही किसी रोज देवी के मेले में मैं जाऊंगा और छोटी सी डुमडुमी एक अच्छी खरीद कर लाऊंगा। फिर संबोधन की सकल समस्या पल में हल हो जाएगी। जब कभी बुलाना होगा तो डुमडुम डुमडुमी बजाऊंगी। तुम रूठ गई ये ठीक नहीं, तो कहो अटकनी कहूं, मटकनी कहूं, चटकनी कहूं, अब तुम ही कहो क्या कहूं, तुम्हारे घर में कैसे रहूं? मैं हनी कहूं या डियर कहूं या डॉल पुकारूं अंग्रेजी, या स्वयं देवता बन जाऊं और तुम्हें पुकारूं देवी जी? ये देवी नहीं पसंद कि मैंने कहा इसे भी रहने दो। तुम मेरी कसम मान जाओ, बस कॉमरेड ही रहने दो। ए कॉमरेड, घर गवर्नमेंट, मेरी स्टैलिन बोलो तो। मैं चर्चिल कब का खड़ा, अरी फौलादी मुखड़ा खोलो तो। कि बिजली कहूं कि इंजन कहूं कि मेरी बख्तरबंद टैंक गाड़ी, अब तुम ही कहो क्या कहूं, तुम्हारे घर में कैसे रहूं? ईश्वर के घर लूट हुई। एक दिन ईश्वर के घर लूट हुई। चूहा दांत ले भागा, बिल्ली मूछे, खुदा स्टोर तलाश करने गया किससे पूछे? ऊंट ने उठाकर उसे अपने पेट में फिट कर लिया था। हाथी ने बुद्धि का बंडल अपने कब्जे में कर लिया था। घोड़े ने शक्ति, कुत्ते ने भक्ति, सियार ने संगीत, हिरनी ने अनुरक्ति, सुअर ने सृजन, बंदर ने तोड़फोड़, शुतुरमुर्ग ने पलायन, लोमड़ी ने जोड़ तोड़, गाय ने श्रद्धा, भालू ने ताड़ी का अद्धा, गधे ने सहनशीलता, कुतिया ने अश्लीलता, शेर ने सम्मान, देसी पिल्ले ने अपमान। जब खजाना खाली हो गया, पहुंचा इंसान। खुदा बोला, इंसानियत तो रही नहीं, उसे तो जानवर ले गए। अब तो हमारे पास हैवानियत, खुदगर्जी और बेमौसम के काम क्रोध ही रह गए हैं। चाहो तो ले जाओ। मनुष्य बोला, लाओ, जल्दी लाओ। नेताजी का तुलादान। देखा पूरब में आज सुबह एक नई रोशनी फूटी थी। एक नई किरण ले नया संदेशा अग्निवान सी छूटी थी। एक नई हवा ले नया राग कुछ गुनगुन करती आती थी। आजाद परिंदों की टोली एक नई दिशा में जाती थी। एक नई कली चटकी इस दिन रौनक उपवन में आई थी। एक नया जोश, एक नई ताजगी हर चेहरे पर छाई थी। नेताजी का था जन्म दिवस। उल्लास न आज समाता था। सिंगापुर का कोना कोना मस्ती में भींगा जाता था। हर गली हाट चौराहे पर जनता ने द्वार सजाए थे। हर घर में मंगलाचार खुशी के बांटे गए बधाई थे। पंजाबी वीर रमणियों ने बदले सलवार पुराने थे नए दुपट्टे नई खुशी में गए नए तराने थे। वे गोल बांधकर बैठ गईं, ढोलक मंजीर बजाती थीं। हीर रांझा को छोड़ आज वे गीत पठानी गाती थीं। गुजराती बहनें खड़ी हुई गरबा की नई तैयारी में, मानो वसंत ही आया हो सिंगापुर की फुलवारी में। महाराष्ट्र नंदिनी बहनों ने इकतारा आज बजाया था। स्वामी समर्थ के शब्दों को गीतों में गति से गाया था। वे बंगवासिनी वीर बहुटी फूली नहीं समाती थी। अंचल गर्दन में डाल इष्ट के सम्मुख शीश झुकाती थी। प्यारा सुभाष चिरंजीवी हो जन्मभूमि जननी स्वतंत्र। माँ कात्यायनी ऐसा वर दो, भारत में फैले प्रजातंत्र। हर कंठ कंठ से शब्द ही सर्वत्र सुनाई देते थे। सिंगापुर के नर नारी आज उल्लसित दिखाई देते थे। उस दिन सुभाष सेनापति ने कौमी झंडा फहराया था। उस दिन परेड में सेना ने
फौजी सैल्यूट बजाया था। उस दिन सारे सिंगापुर में स्वागत की नई तैयारी थी। था तुलादान नेताजी का, लोगों में चर्चा भारी थी। उस रोज तिरंगे फूलों की एक तुला सामने आई थी। उस रोज तुला ने सचमुच ही एक ऐसी शक्ति उठाई थी जो अतुल नहीं तुल सकती थी दुनिया की किसी तराजू से, जो ठोस, सिर्फ बस ठोस, जिसे देखो चाहे जिस बाजू से। वह महाशक्ति सीमित होकर पलड़े में आन विराजी थी। दूसरी ओर सोना चांदी रत्नों की लगती बाजी थी। उस मंत्रपूत मंडप में सुमधुर शंख ध्वनि छाई थी, जब कुंदन सी काया सुभाष की पलड़े में मुस्काई थी। एक वृद्धा का धन सर्वप्रथम उस धर्म तुला पर आया था, सोने की ईंटों में जिसने अपना सर्वस्व चढ़ाया था। गुजराती माँ की 5 ईंट मानो पलड़े में आई थी, या पंच यज्ञ से हो प्रसन्न कमला ही वहां समाई थी। फिर क्या था, एक एक करके आभूषण उतरे आते थे। वे आत्मदान के साथ साथ पलड़े पर चढ़ते जाते थे। मुंदरी आई, छल्ले आए जो पी की प्रेम निशानी थे। कंगन आए, बाजू आए जो रस की स्वयं कहानी थे। आ गया हार ले जीत स्वयं, माला ने बंधन छोड़ा था। ललनाओं ने परवशता की जंजीरों को धर तोड़ा था। आ गई मूर्तियां मंदिर की, कुछ फूलदान टिक्के आए। तलवारों की मूठें आई, कुछ सोने के सिक्के आए। क्या तुलादान के लिए युवतियों ने आभूषण छोड़े थे? जर्जर वृद्धाओं ने भेजे अपने सोने के तोड़े थे। छोटी छोटी कन्याओं ने भी कर्ण फूल दे डाले थे। ताबीज गले से उतरे थे, कानों से उतरे बाले थे। प्रति आभूषण के साथ साथ एक नई कहानी आती थी। रोमांच नया, उद्गार नया, पलड़े में भरती जाती थी। नस नस में हिंदुस्तानी की बलिदान आज बल खाता था। सोना चांदी हीरा पन्ना सब उसको तुच्छ दिखाता था। अब चीर गुलामी का कोहरा एक नई किरण जो आई थी, उसने भारत की युग युग से यह सोई जात जगाई थी। लोगों ने अपना धन बरबस पलड़े पर आज चढ़ाया था, पर वजन अभी पूरा नहीं हुआ, कांटा न बीच में आया था। तो पास खड़ी सुंदरियों ने काने के कुंडल खोल दिए, हाथों के कंगन खोल दिए, जूड़ों के पिन अनमोल दिए। एक सुंदर सुघड़ कलाई की खुल रिस्ट वॉच भी आई थी, पर नहीं तराजू की डंडी कांटे को सम पर लाई थी। कोने में तभी सिसकियों की देखा आवाज सुनाई दी। कप्तान लक्ष्मी के लिए एक तरुणी को साथ दिखाई दी। उसका जूड़ा था खुला हुआ, आंखें सूजी थी लाल लाल। इसके पति को युद्ध स्थल में निकल गया था कठिन काल। नेताजी ने टोपी उतार उस महिला का सम्मान किया, जिसने अपने प्यारे पति को आजादी पर कुर्बान किया। महिला के कंपित हाथों से पलड़े में शीश फूल आया। सौभाग्य चिन्ह के आते ही कांटा सहमा, कुछ थर आया। दर्शक जनता की आंखों में आंसू छल छल कर आए थे। बाबू सुभाष ने रुद्रकर्ण से यूं कुछ बोल सुनाए थे। हे बहन, देवता तरसेंगे तेरे पुनीत पदवंदन को। हम भारतवासी याद रखेंगे तेरे करुणा क्रंदन को। पर पलड़ा अभी अधूरा था, सौभाग्य चिन्ह को पाकर भी थी स्वर्ण राशि में अभी कमी, इतना बेहद गम खाकर भी। पर वृद्धा एक तभी आई, जर्जर तन में अकुलाती सी, अपनी छाती से लगा एक सुंदर चित्र छिपाती सी। बोली, अपने इकलौते का मैं चित्र साथ में लाई हूँ। नेताजी लो सर्वस्व मेरा, मैं बहुत दूर से आई हूँ। वृद्धा ने दी तस्वीर पटक, शीशा चरमर कर चूर हुआ। वह सौंड चौखटा निकल आप उसमें ही खुद ही दूर हुआ। वह क्रुद्ध सिंहनी सी बोली, बेटे ने फांसी खाई थी, अपने माता के दूध को कालिख नहीं लगाई थी। हाँ, इतना गम है अगर कहीं यदि एक पुत्र भी पाती मैं,
तो उसको भी अपनी भारत माता की भेंट चढ़ाती मैं। इन शब्दों के ही साथ साथ चौखटा तुला पर आया था, हो गई तुला समतल, कांटा झुक गया नहीं टिक पाया था। बाबू सुभाष उठ खड़े हुए, वृद्धा के चरणों को छूते बोले, माँ मैं कृतकृत हुआ तुझसी माताओं के बूते। है कौन आज जो कहता है दुश्मन बर्बाद नहीं होगा, है कौन आज जो कहता है भारत आजाद नहीं होगा। नहाऊं मैं? तुम कहती हो कि नहाऊं मैं? क्या मैंने ऐसे पाप किए जो इतना कष्ट उठाऊं मैं? क्या आत्म शुद्धि के लिए? नहीं, मैं वैसे ही हूं स्वयं शुद्ध। फिर क्यों इस राशन के युग में पानी बेकार बहाऊं मैं? यह तुम्हें नहीं मालूम, डालडा भी मुश्किल से मिलता है। मैं वैसे ही पतला दुबला, फिर नाहक मैल छुड़ाऊं मैं? और देह शुद्धि तो भली आदमिन कपड़ों से हो जाती है। ला कुर्ता नया निकाल, तुझे पहनाकर अभी दिखाऊं मैं कहती हूँ जन्म तुमने बामन के घर में पाया क्यों? वह पिता वैष्णव बनते हैं, उनका भी नाम लजाया क्यों? तो बामन बनने का मतलब है सूली मुझे चढ़ा दोगे? पूजा पत्री तो दूर रही, उल्टी यह तख्त सजा दोगी? बामन तो जलती भट्ठी है, तब तेज रूप बस अग्निपुंज। क्या उसको नल के पानी से ठंडा कर हाय बुझा दोगी? यह ज्वाला हव्य मांगती है, घी गुड़ शक्कर सूजी बादाम। क्या आज नाश्ते में मुझको तुम मोहन भोग बना दोगी? बस मोहन भोग, मगध पापड़ ही सदा जीभ पर आते हैं। स्नान भजन पूजा संध्या सब चूल्हे में झुक जाते हैं। तो तुम कहती हो मैं स्नान भजन पूजन सब किया करूं, जो औरों को उपदेश करूं उसका भी खुद व्रत लिया करूं? प्रियतमे, गलत सिद्धांत। एक कहते हैं दूजे करते हैं। तुम स्वयं देख लो युद्ध भूमि में सेनापति कब मरते हैं। हिटलर बाकी, चर्चिल बाकी, बाकी ट्रूमैन बेचारा है। तब तुम ही न्याय से कहो कौन ऐसा अपराध हमारा है। मैं औरों के कंधों से ही बंदूक चलाया करता हूँ, यह धर्म कर्म व्रत नियम नहीं मैं घर में लाया करता हूँ। फिर तुम तो मुझे जानती हो मैं सदा झिकाया करता हूँ, कार्तिक से लेकर चैत तलक मैं नहीं नहाया करता हूँ। जूते चले गए। जी कुछ भी बात नहीं थी। अच्छा बिछा घर से आया था। बीवी ने बड़े चाव से मुझको बालूजा पहनाया था। बोली थी, देखो हंसी नहीं, जब कभी मंच पर जाना तुम, ये हिंदी का सम्मेलन है, जूतों को जरा बचाना तुम। क्या मतलब? तो हंसकर बोली, जब से आजादी आई है जग्गो के चाचा, तुमने तो सारी अकल गंवाई है। इन सभा और सम्मेलन में जो बड़े बड़े जन आते हैं, तुम नहीं समझना इन्हें बड़े उद्देश्य खींच कर लाते हैं। इनमें आधे तो ऐसे हैं जिनको घर में कुछ काम नहीं, आधे में आधे ऐसे हैं जिनको घर में आराम नहीं। मतलब कि नहीं बीवी जिनके या बीवी जिन्हें सताती है, या नए नए प्रोमीजन हैं और नींद देर से आती है। मैंने टोका, लेक्चर छोड़ो, मतलब की बात बताओ तुम। लाओ होती है देर, जरा वह ओवरकोट उठाओ तुम। हे कॉमरेड, हिंदी वालों की निंदा नहीं किया करते। ये सरस्वती के पूत किसी के जूते नहीं लिया करते। फिर सम्मेलन में तो सजनी नेता ही नेता आते हैं, उनको जूतों की कौन कमी, आते खाते ले जाते हैं। तो बोली, इन बातों को मैं बिल्कुल भी नहीं मानती हूँ। मैं तुमको
और तुम्हारे नेताओं को खूब जानती हूँ। सच मानो नहीं मजाक, सभा में ऐसे ही कुछ आते हैं जो ऊपर से सज्जन लगते लेकिन जूते ले जाते हैं। सो मैं जतलाए देती हूँ, जूतों से अलग न होना तुम। ये न्यूकट अभी पहनाया है, देखो न इसे खो देना तुम। उन स्वयं सेवकों की बातों पर हरगिज ध्यान न देना तुम। ये लंबी लंबी जेबें हैं, जूते इनमें रख लेना तुम। पर क्या बतलाऊं मैं साहब, बीवी का कहा नहीं माना। औरत कह करके टाल दिया, बातों का मर्म नहीं जाना। मैं कुछ घंटों के लिए लीडरी करने को ललचा आया, जूतों को जेब न दिखलाई, बाहर ही उन्हें छोड़ आया। मैं वहां मंच पर बैठा बस खुद को ही पंत समझता था। पब्लिक ने चौखट समझा हो, खुद को गुणवंत समझता था। जी जूतों की क्या बात, वहां मैं अपने को ही भूल गया। जो भीड़ सामने देखी तो हिंदी का नेता भूल गया। पर खुली मोह निद्रा मेरी तो उदित पुराने पाप हुए। बाहर आकर के देखा तो जूते सचमुच ही साफ हुए।